बिसम रिम्स असल वेलकम टू माई YouTube चैनल और आप देख रहे हैं नुसरत फ़ूड सीक्रेट्स खुश रहें हेल्दी रहें आज मैं आपको बताऊंगी एक ख़ास कहवा जो वायरल इन्फेक्शन से बचाए वज़न कम करने में मदद करे और हाजमा तेज़ करे करें यहवा सिर्फ़ एक ड्रिंक नहीं बल्कि कुदरती शिफा है तो चलिए अपना कहावा हम तैयार करते हैं और इसके मज़द्र फ़ायदे जानते हैं कि यह जादुई कहवा किस तरह से तैयार होगा तो यहाँ पे हमने सबसे ले लिया पहले ले लिया एक पैन पैन को हमने गरम कर लिया है और इसमें हमने तकरीबन चार कप पानी के ऐड कर दिए हैं पानी गरम हो जाएगा तो हम इसमें अब शामिल करेंगे लेमन ग्रास लेमन ग्रास जो है ताजगी और खुशबू का ख़ास राज है और इसमें हम शामिल करेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा अदरक जो है जिसम को गर्म रखने और खांसी जुकाम से बचाने में मदद करती है और यहाँ पे हम शामिल कर रहे हैं देसी सौंफ सौंफ जो है वो हाजमा बेहतर करती है और जयक़े को बढ़ाती है और अब हम इसमें शामिल करेंगे ज़ीरा ज़ीरा भी हमने वन टीस्पून इसमें ऐड करना है और ये जिसम को डिटॉक्स करता है और हल्का फुल्का रखता है और ये हमारे ब्लड प्रेसर को भी कंट्रोल में रखता है और अब हम इसमें शामिल करेंगे सबज इलायची इसमें अब हम ऐड करेंगे इसको इसके हमने मुंह खोल देने यानी इस तरह से खोल कर ताकि इसके जो अंदर दाने होते हैं उसका फ्लेवर जो है अच्छी तरह से इसमें कावे में शामिल हो सके तो यहाँ पर अब हम तीन अदद सबज इलायची उनको खोल कर इस तरह से ऐड करेंगे और चाहे तो आप इनको क्रश करके भी ऐड कर सकते हैं तो इसकी खुशबू और ठंडक का हसीन ज़ायक़ा इसमें शामिल होगा तो अभी यहाँ पे अब हमने एक दारचीनी ये श्रीलंकन दारचीनी हम ऐड कर रहे हैं अगर आपके पास नहीं है तो आप दूसरी जो नॉर्मल गरम मसाले में होती है वो भी ऐड कर सकते हैं दारचीनी के भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं ये हमारा वज़न कम करने में बहुत ही मावन साबित होती है और यहाँ पे हम बायान का फूल इस्तेमाल करेंगे जो कहवे में ख़ास खुशबू और जायका लाता है और ये हमारे वेट लॉस के लिए भी बेस्ट है और वज़न कम करने के लिए भी बहुत ही आइडियल है इसको चाइनीज़ फूल भी कहा जाता है और यहाँ पे अब हम पुदीना भी इस्तेमाल करेंगे और पुदीने को हमने तोड़कर इसको डंडियों समेत हमने इसमें ऐड करना है यानी डंडी को स्किप नहीं करना तो इसमें क्योंकि इसका अर्क होता है जूस होता है जो कि बहुत ही फायदेमंद होता है तो हमने इस तरह से तोड़कर इसको डंडी समेत हमने तकरीबन चार पाँच स्टिक के साथ इसको ऐड कर देना और यहाँ पर मैंने ले लिया है गुड़ गुड़ जो है आप ये इजीली पंसार से मिल जाता है तो यहाँ पे इसको गुड़ की जगह आप कहवा तैयार होने के बाद शहद भी इस्तेमाल कर सकते हैं शहद जो है कहवा बनाते हुए कभी भी ऐड नहीं करना चाहिए जब आप इसको स्टेन कर लेते हैं बिल्कुल रेडी हो जाता है तो लास्ट में आप इसमें शहद ऐड कर सकते हैं गुड़ कुदरती मिठास और मुदाफ़ती निज़ाम को मज़बूत बनाने में बहुत ही मावन साबित होता है तो अब हम इसको पाँच से सात मिनट अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे जब इसका पानी जो है चार कप की जगह तीन कप रह जाएगा तो हमने फ्लेम को ऑफ कर देना है तो ये देखें जी माशाल्लाह से इसका बेहतरीन गोल्डन कलर और इसकी खुशबू और फ्लेवर बहुत ही कमाल का है तो ये बिल्कुल अब देखें रेडी हो चुका है और इसका गोल्डन कलर बेहतरीन आ चुका है और पानी तकरीबन अब तीन कप बाकी रह गया है तो इस पॉइंट पे अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको अब हम स्टेन कर लेंगे अब ये पीने के लिए बिल्कुल रेडी है तो अब हम स्टेन की मदद मतलब से इसको स्टेन कर लेंगे तो इस पॉइंट पे अब हम इसको स्टेन करने के बाद यहाँ पर हम शहद इसको मीठा करने के लिए अगर गुड़ नहीं है और आप शहद डालना चाहते हैं तो इस पॉइंट पे आप इसमें ऐड कर सकते हैं ये कहवा गर्मा गर्म आप यूज़ करें और इससे आपको जिसम को दिल को दिमाग को बहुत सुकून और फरहत महसूस होगी तो वाकई इसका टेस्ट और फ्लेवर कमाल का है और खुशबू बहुत ही शानदार है ये जिसम को डिटोक्स और कुत मुदाफ़त में इजाफ़ा करता है नज़ला जुकाम और खांसी में आराम हाजमे के लिए बेहतरीन और खाना जल्द हज़म करने में हमारा वज़न कम करने में और वायलन वायरल इन्फेक्शन को ख़त्म करने में बेहतरीन कहवा है आई होप कि मेरा यह कहवा की रेसिपी आपको पसंद आएगी मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा कल इंशाल्लाह फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़